নিষিদ্ধ হেরোইন পাচারকারী বাহন দুর্ঘটনাগ্রস্ত। দুর্ঘটনায় রাস্তায় ছিটকে পড়ে কোটি কোটি টাকার ব্রাউন সুগারের বাক্স। উদ্ধার 1 কোটি 20 লক্ষ টাকার হেরোইন। মাদক বহনকারী বাইক এবং অটোরিকশার মুখোমুখি সংঘর্ষে দুর্ঘটনা। পুলিশ আটক করেছে একজনকে, পালিয়ে ফেরার আরেকজন। ঘটনার পর জনতার সহায়তায় দুর্ঘটনাগ্রস্ত বাইক এবং অটোরিকশা ও মোটা অঙ্কের নিষিদ্ধ হেরোইন বাজেয়াপ্ত করে তদন্ত প্রক্রিয়া শুরু করেছে বিশালগড় পুলিশ। বাইকে করে মাদক পাচারের উদ্দেশ্যে আগরতলা থেকে সোনামুড়ার উদ্দেশ্যে যাওয়ার পথে চরিলাম পেট্রোল পাম্প সংলগ্ন এলাকায় দুর্ঘটনার কবলে পড়ে বাইক এবং অটোরিকশার সংঘর্ষ হয়। এতে আহত হয়েছেন অটো চালক এবং বাইকে থাকা দুজন। দুর্ঘটনার পর এক নেশা কারবারি ঘটনাস্থল থেকে পালিয়ে যায় এবং ঘটনাস্থল থেকে উধাও হয়ে যায় প্রায় 25 লক্ষ টাকার ব্রাউন সুগার। পরবর্তী সময় জনসাধারণের তৎপরতায় 1 কোটি 20 লক্ষ টাকার ব্রাউন সুগার উদ্ধার করতে সক্ষম হয় বিশালগড় থানার পুলিশ এবং বিশ্রামগঞ্জ থানার পুলিশ। জানা যায়, একটি বাইক নিয়ে কবিরউদ্দিন এবং আবু তাহের সোনামুড়ার উদ্দেশ্যে যাওয়ার পথে দ্রুত গতিতে থাকায় নিয়ন্ত্রণ হারিয়ে চরিলাম পেট্রোল পাম্প সংলগ্ন এলাকায় একটি চার চাকার অটোর সাথে মুখোমুখি সংঘর্ষ হয় এবং রাস্তায় ছিটকে পড়ে আহত হয় বাইকে থাকা কবিরউদ্দিন, আবু তাহের এবং অটো গাড়ির চালক। ঘটনাস্থলে ছুটে আসে বিশ্রামগঞ্জ থানার পুলিশ, ছুটে আসে বিশালগড় থানার পুলিশও। কিন্তু পুলিশ আসার পূর্বে দুর্ঘটনার পরে রাস্তায় ছিটকে পড়ে যাওয়া কোটি কোটি টাকার ব্রাউন সুগারের বাক্স জনগণের হাতে লেগে যায়। ঘটনাস্থলে থেকে প্রায় 25 লক্ষ টাকার ব্রাউন সুগার উধাও হয়ে যায়। অন্যদিকে পুলিশ ঘটনাস্থল থেকে আহত অটো চালককে বিশ্রামগঞ্জ প্রাথমিক স্বাস্থ্য কেন্দ্রে পাঠিয়ে দেয়। পুলিশের চোখে ফাঁকি দিয়ে ঘটনাস্থল থেকে পালিয়ে যায় এক নেশা কারবারি আবু তাহের। রাস্তায় ছড়িয়ে ছিটিয়ে পড়ে থাকা সমস্ত ব্রাউন সুগার উদ্ধার করে বিশালগড় থানায় নিয়ে আসেন পুলিশ। বিশালগড়ের উত্তম ভক্ত পয়েন্ট পেরিয়ে পুলিশের চোখে ধুলো দিয়ে আনন্দে মাতোয়ারা হয়ে নেশা কারবারিরা দ্রুত গতিতে বাইক নিয়ে যাওয়ার ফলে দুর্ঘটনাটি ঘটে। তবে যাই হোক, বিশালগড় থানার পুলিশের এটি বিশাল সাফল্য বলা যায়। এদিকে পালিয়ে যাওয়ার নেশা কারবারি আবু তাহেরের খুঁজে বিশালগড় থানার পুলিশ তদন্ত শুরু করেছে। অন্যদিকে দুর্ঘটনাগ্রস্ত বাইকটি উদ্ধার করে থানায় নিয়ে যায় পুলিশ এবং এই ঘটনার তদন্ত শুরু করেছে। साढ़े चार पौने पाँच के बीच में विशालगढ़ बाईपास में हमारा एक वुमेन स्टाफ वुमेन ऑफिसर अलग विद स्टाफ व्हीकल चेकिंग कर रहे थे। उस दौरान एक बाइक आया बहुत तेजी स्पीड से, तो उनको रुकने के लिए सिग्नल दिया, तो वो गाड़ी रुकाने, जैसे गाड़ी नहीं रुका है तो वुमेन ऑफिसर ने फिर थाना में इन्फॉर्म किया कि ऐसा एक गाड़ी है, तो सिग्नल देने से नहीं रुक रहे, तो सस्पिशियस कुछ हो सकता है। तो फिर यहाँ पे हमारा ओसी साहब ने तो फिर यहाँ से एक टीम को उधर उसको पीछे करने के लिए भेजा और विश्रामगंज को भी हम लोगों ने इन्फॉर्म किया। जैसे हम लोग ये टीम पीछे जा रही थी तो विश्रामगंज की टीम भी रेडी थी, बट जैसे वो लोग जा रहे थे तो वो बहुत तेजी से जा रहा था तो कंट्रोल नहीं कर पाया, उसी ने खुद एक गाड़ी को डैश कर दिया। चरिलाम बाजार पार करते हो तो बीओसी जहाँ पे है तो उधर डैश कर दिया, डैश करके वो वहां पे गिरते हैं तो पब्लिक ने उसको एक्सीडेंट के उसको पकड़ के रखे थे उसको फर्स्ट एड करवाने के लिए। मीनवाइल हमारा विश्रामगंज का स्टाफ और विशालगढ़ का स्टाफ दोनों पहुंच चुके हैं, पहुंच के फिर चेक किया कि हमारे ब्राउन शुगर मिला है। सर, इतना माल कहाँ से आ सकते हैं? ये हमारा जो प्राइमरी इंट्रोगेशन, अभी तक प्राइमरी इंट्रोगेशन चल रहा है, पूरा इंट्रोगेशन नहीं हुआ है, लेकिन प्राइमरीली हमको ये पता चल रहा है कि अगरतला की साइड से आ रहा है और ये सोनामुरा एरिया की तरफ जा रहा है। सर, कितना माल था टोटल? अभी इसमें जो पकड़ा गया टोटल 81 बॉक्सेस मिला है, जिसमें एक बॉक्स थोड़ा सा टूटा हुआ है। टोटल अराउंड 800 ग्राम है। इसका मार्केट वैल्यू 1.2 करोड़ के ऊपर हो सकता है। कितना आदमी को प्रेफरेंस का? सर, अभी बाइक में दो लोग थे तो एक आदमी को हम लोग गिरफ्तार कर लिया, दूसरा आदमी तो डिटेल्स मिला है तो उसको भी हम लोग गिरफ्तार। जिसको पकड़ा उसका नाम वगैरह कुछ? इसमें जो पकड़ा है इसका नाम है कबीरउद्दीन।
सर एक बात है, उत्तम भक्त सोनी में एक नाका पॉइंट है और विषमगंज जाने से पहले भी है, तो ये नाका पॉइंट कैसे पार कर लिया हम लोगों ने? अभी जो प्रिलिमिनरी इंटरव्यू में हमको पता चला है कि वो उत्तम भक्त चौमानी नाका से इधर से नहीं आया, दूसरा जगह से आया, इधर गोलाघाटी से आया या फिर वो उस उत्तम भक्त चौमानी एरिया को पार करके उसको बाईपास करके दूसरा जगह से आया है। हम लोग इंटरोगेट कर रहे हैं, इसमें प्रिलिमिनरी इंटरोगेशन चल रहा है, जैसे अगर पता चलता है एग्जैक्टली कौन से रूट में आया फिर हम लोग कंसर्न नाका पॉइंट्स को भी बताएंगे कि क्या एग्जैक्टली क्या हुआ है, उनसे भी हम सर जिस टाइम एक्सीडेंट हुआ माल बहुत था उसमें, तो बहुत आदमी ने इसको उस टाइम बहुत कुछ किया था, तो इसके ऊपर कोई जानकारी है सर? अभी तक जैसे आप पूछ रहे हो कि माल बहुत था, तो हमको जो इन्फॉर्मेशन मिला था 81 है, तो 81 इंटैक्ट है, लेकिन जो आप बता रहे हो हम लोग इसके ऊपर भी इंटरोगेशन चल रहा है क्योंकि वहां पे बहुत सारे पब्लिक थे, अगर ऐसा हुआ तो तभी हम लोगों को तो वहां पे हम लोग सोर्स से बात करेंगे तो ये तो निकल के आएगा, और बीओसी का जो सीसीटीवी है उसमें फुटेज भी हम लोग चेक कर रहे हैं। सर जो बाइक एक्सीडेंट हुआ है उसका डिटेल्स चाहिए। सर बाइक जो मिल गया है तो बाइक का नंबर जो है TR07C65978 यह है, ये रॉयल एनफील्ड थंडर बाइक है, तो इसी पे एक्सीडेंट हुआ है और दो लोग। सर एक्यूज्ड कबीरुद्दीन का घर कहाँ है? इसका घर है बरनारायण पहाड़पुर जात्रापुर के जात्रापुर थाना के। सर कोई स्पेसिफिक केस बना है इसमें? नहीं अभी स्पेसिफिक केस अभी हम लोग रजिस्टर कर रहे हैं, तो अभी घटना होके तो मतलब एक डेढ़ घंटा ही हुआ है, तो हम लोग पूरा ये करके एग्जैक्ट वेइंग ये सब करके तो लीगल फॉर्मेलिटीज करके हम लोग केस रजिस्टर करेंगे, और इसमें जो इसको जो सप्लायर है और कहाँ पे जाने वाला था उसके ऊपर भी हम लोग जरूर कार्रवाई करेंगे। संवाद ए पर्यंत, फिरछि परवर्ती अन्यान्य अपडेट निये, धन्यवाद।